वेलकम टू दिस चैनल। आज मैंने जो आपके लिए नोटिफिकेशन लाया है, ये जो नोटिफिकेशन है टाइपिंग टेस्ट का नोटिफिकेशन आया है जूनियर असिस्टेंट और डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड कटरा की तरफ से। एडवर्टाइजमेंट नंबर है 4/2022। इसके अलावा 5/2022। डेटेड 19/4/2022। डेट जो है टाइपिंग टेस्ट की 1 अगस्त से लेकर 9 अगस्त तक है। संडे के दिन नहीं होगा टाइपिंग टेस्ट। वेन्यू जो है लेबॉर्ट्रीज़ ऑफ स्कूल ऑफ कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग SMVD यूनिवर्सिटी ककरियाल, जो यूनिवर्सिटी है वहाँ पर होगा। आपको अपने सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग जो है वहाँ पर जाना है, जो यहाँ पर शेड्यूल मेंशन किया गया है। टाइपिंग टेस्ट जो है 5 मिनट का होगा। जूनियर असिस्टेंट के लिए 40 वर्ड पर मिनट और 95% एक्यूरेसी चाहिए। डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 35 वर्ड पर मिनट और 95% एक्यूरेसी चाहिए। फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ कोई भी आपके पास होना चाहिए टाइपिंग टेस्ट के टाइम। बाकी आपको लिस्ट जो है वो वेबसाइट पर मिल जाएगी। कमेंट सेक्शन में भी लिंक जो है वो आपको मैं दे दूँगा। इस वीडियो में इतना ही।